हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल टेक एक्सप्लोडिव वर्ल्ड। आज हम आपको दिखाने जा रहे हैं, अगर आपका ये दौड़ लॉक खींच जाता है तो इधर से क्या होता है। दौड़ का लॉक पुराना होने से, सॉरी फोटो फोकस, इधर से खींच जाता है। ये देख रहे हैं आप, खींच गया। तो इसे आप कैसे ठीक कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा मैं दिखाता हूँ। इसको चेंज करना नहीं पड़ेगा, इसको आप नए का जैसा बना सकते हैं। तो इसके लिए मैं पहले इसे WD-40 से इसको स्प्रे कर लेता हूँ। WD-40 से स्प्रे कर लिया। अभी इसको ये इस तरह वाला स्क्रू ड्राइवर से इसको लूज करता हूँ। ये रहा इस तरह वाला पेचकस, तो इसे मैं लूज कर लेता हूँ। तो अभी आपको ये एक बोल्ट खोल लेना है। आपको दोनों को नहीं खोलना है, क्योंकि अंदर में एक क्लैंप रहता है ये वाला क्लैंप। अगर दोनों खोल देगा तो ये नीचे में गिर जाएगा। तो भी एक इसे मैंने खोल लिया इसको, और इसको वापस लगा देता हूँ ताकि अंदर बोल्ट को वापस लगा देता हूँ ताकि अंदर ना गिरे वो अंदर वाला क्लैंप। तो अंदर गिर जाने से वो दिक्कत हो जाएगा, आपको फिर वो नीचे से खोलना पड़ेगा। अभी ये वाला बोल्ट मैं खोल लेता हूँ। ये वाला बोल्ट खोल लेता हूँ। ये मैंने खोल लिया। अभी क्या करूँगा, ये पहले ऐसा था, अभी इसको हम घुमा देंगे, रोटेट कर देंगे इसे। तो ये अंदर वाला क्या होता है, ये एक तरफ आपका खराब होता है, एक तरफ सही रहता है। तो इस तरफ हम सही वाला तरफ बाहर की तरफ रख देंगे। इसको मैंने लगा दिया। इसको खोल लेता हूँ अभी। क्योंकि इसको घुमा के ऊपर की तरफ लगा दिया। इसको अभी टाइट कर लेता हूँ। तो इसे टाइट कर लेने के बाद ये
हो जाएगा आपका। तो हो गया ये आपका नया जैसा। तो इधर में कोई इसका एक नहीं खच्चा नहीं बना है, ये नया जैसा है पूरा। तो इसको आप चेंज करना ज़रूरी नहीं है। अगर ये ख़राब हो जाए तो इसको घुमा देने से ये सही हो जाएगा। तो मैं पुराना वाला इधर इसको फोकस कर लेता हूँ, इधर कर दिया, ये पूरा नया है। अभी ये जितना दिन चल चुका था, अभी ये भी इतना दिन चलेगा। तो इसको ख़राब होने के बाद ही इसको चेंज करना पड़ेगा। तो आप ऐसे ही आपका गाड़ी का ये कर सकते हैं। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग।